नमस्कार दोस्तों। अभी जिस हिसाब से ठंडी के मौसम में बूंदाबांदी बारिश होने के कारण कफ कोल्ड यूआरआई कॉमन कोल्ड सर्दी नाइजल ब्लॉक और ब्रोंकाइटिस इसके सब सिम्टम्स आ रहे हैं। ये जो कोल्ड डैम्प वेदर है, ह्यूमिड वेदर है, ये पूरे भारत में। ऐसे में हम जनरली क्या करते हैं कि एंटी एलर्जिक दवा लेते हैं या फिर नेजल ड्रॉप डालते हैं या फिर कोई एंटीबायोटिक लेते हैं। तो ये मत लीजिए, ये आपका ही बॉडी का रिस्पॉन्स है, ये डिफेंस रिस्पॉन्स है एनवायरनमेंट के लिए। इसको आप दबाइए मत, नेचुरल डिस्चार्ज को नेजल ड्रॉप डाल के रोकिएगा मत। इसके जगह आप होम्योपैथी दवा ले सकते हैं। डलका मारा 200 पावर की दवा आपके मार्केट में होम्योपैथी फार्मेसी मिलेगा। इसको सुबह शाम 2 या 3 दिन तक आप लीजिए, आपको सिम्टम्स में राहत मिलेगी और आपकी इम्यूनिटी इंटैक्ट रहेगी। धन्यवाद।